क्या तुम मेरी बांग्लादेश मम्मा हो? नहीं। तो फिर क्या तुम मेरी बांग्लादेश मम्मा हो? नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं। तो फिर क्या तुम मेरी बांग्लादेश मम्मा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी बांग्लादेश मम्मा हूँ। अरे वाह, मेरा रंग मुझे वापस मिल गया। क्या तुम मेरी पाकिस्तान मम्मा हो? नहीं नहीं बेटा। तो फिर क्या तुम मेरी पाकिस्तान मम्मा हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी पाकिस्तान मम्मा हूँ। अरे वाह, मुझे भी मेरा रंग वापस मिल गया। क्या तुम मेरी इंडिया मम्मा हो? हाँ मेरी बच्ची, मैं ही तुम्हारी इंडिया मम्मा हूँ। पर मुझे मेरा रंग क्यों नहीं वापस मिला? अरे ये क्या हो रहा है? मम्मा, किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया क्योंकि कोई इंडिया से प्यार ही नहीं करता, इसीलिए आपका रंग वापस नहीं आया। अगर इंडिया से प्यार करती हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करो। अरे मम्मा, आपका भी रंग वापस आ गया लगता है। सब